जी अस्सलाम वालेकुम। लो ब्रदर, ये शौक करे माशाल्लाह से जोड़े का, साफ आंखों में जोड़ा है। ठीक है जी, ये चेक कर लें आप, बड़ा ही अंटीक जोड़ा है, साफ इनकी आंखें हैं। चेक करें ज़रा माशाल्लाह से आप जोड़े का स्टैंडर्ड चेक करें। ये नार है मेरे भाई, अंटीक और लाजवाब कबूतर। सही है जी, ठीक है जी, शौक कर लें। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर लें। आंखें मेरे भाई इनकी साफ़ हैं, दोनों की नर मादी की। ये चेक कर लें आप, इसकी सिर्फ कड़ी अड़ गई है, इसीलिए ऐसे कर रही है फीमेल।